नेचर हील्स द माइंड। डिड यू नो? आज का इंसान जंगल और माउंटेन से ज्यादा स्क्रीन को सेफ फील करता है। साइंस इज कॉलिंग इट बायोफोबिया। कॉग्निटिव साइंटिस्ट के मुताबिक बायोफोबिया यानी नेचर का डर तेजी से बढ़ रहा है। क्यों? अर्बन लाइफ, डिजिटल ओवर स्टिमुलेशन और कॉन्स्टेंट नॉइज। ब्रेन नेचर एनवायरनमेंट को कामनेस देता है, मगर आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट एंजाइटी को कंटिन्यूसली फीड करता रहता है। और इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो अल्लाह की मखलूक को देखता है वो असल में अल्लाह की कुदरत को देखता है। साइंस भी आज यही कह रही है। नेचर से कनेक्शन ब्रेन को बैलेंस करता है, फेयर को डिसॉल्व करता है। अगर तुम हमेशा स्क्रीन, बिल्डिंग और नॉइस में घिरे रहते हो तो याद रखो, तुम्हारा ब्रेन नेचर की तरफ वापस बुला रहा होता है। फियर तब टूटता है जब कनेक्शन दोबारा बनता है। सो इफ दिस टच योर माइंड, फॉलो फॉर मोर।